हेलो फ्रेंड्स, इजी टेक चैनल में आपका स्वागत है। आई होप आप सब अच्छे से होंगे। फ्रेंड्स, आज हम 5 इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में बात करेंगे जिनको सुनकर आप शॉक्ड हो जाएंगे। सो लेट्स स्टार्ट। फैक्ट नंबर 5। फ्रेंड्स, क्या आप जानते हैं ह्यूमन हार्ट पूरी लाइफ में इतनी एनर्जी क्रिएट करता है जिससे एक सेमी ट्रक चांद पर जाकर लौट भी सकता है। फैक्ट नंबर 4। फ्रेंड्स, अगर मैं पूछूं कोरोना महामारी के इस भयावह समय में आप छींक से डरेंगे या चीते से, तो शायद आपका जवाब छींक ही होगा। और फैक्ट भी ये है कि जब कोई व्यक्ति छींकता है तो जो पार्टिकल बाहर आते हैं उनकी स्पीड 60 किलोमीटर पर आवर होती है, जो कि टाइगर की स्पीड के बराबर है। तो डरना जायज़ है। फैक्ट नंबर 3। फ्रेंड्स, किसी न्यूबॉर्न बेबी के लिए सबसे प्यारी उसकी माँ होती है। ये तो आपको पता ही होगा। शायद आपको ये ना पता हो कि न्यूबॉर्न बेबी जन्म के कुछ ही घंटों में अपनी माँ को पहचान सकता है, जबकि अपने पिता को पहचानने में उसको 3-4 महीने लग जाते हैं। फैक्ट नंबर 2। दोस्तों, जल हमारे शरीर के लिए कितना ज़रूरी है इसका अंदाज़ा आप इसी से लगा सकते हैं कि एक इंसान अपने जीवन काल में 20,000 गैलन पानी पी जाता है। अगर हम इसको लीटर में कन्वर्ट करें तो ये 75,000 लीटर होगा। फैक्ट नंबर 1। फ्रेंड्स, अमेज़न फॉरेस्ट के बारे में तो आप जानते ही होंगे। ये इतना बड़ा है कि ये 9 देशों में फैला हुआ है और वर्ल्ड का 20% ऑक्सीजन ये अकेले जनरेट करता है। आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।